वाओ गाइस, ये देखो आज हमारे पास बहुत सारे व्हीकल्स है। ये देखो हेलीकॉप्टर, एरोप्लेन 108। वाओ गाइस, ये देखो हेलीकॉप्टर येलो कलर। ये देखो हेलीकॉप्टर कहाँ गया। वाह एरोप्लेन। और ये देखो पिंक कलर का एरोप्लेन या फिर हेलीकॉप्टर। ये देखो गया हेलीकॉप्टर। उसके बाद ये देखो हमारे पास पुलिस का कार। वाव। उसके बाद ये देखो हमारे पास है जेसीबी। वाव गाइस, बिल्कुल रियल है। वाव, ये देखो। उसके बाद ये देखो हमारे पास स्विफ्ट रेड कलर। वाव वाव गया। यह देखो। उसके बाद हमारे पास हेलीकॉप्टर ऑरेंज कलर। वाव, 3 हेलीकॉप्टर। उसके बाद हमारे पास सीएनजी ऑटो रिक्शा येलो कलर एंड ग्रीन कलर। वाव, ऑटो रिक्शा भी गया। उसके बाद हमारे पास ये देखो जीप। वाव गाइस, वेरी नाइस। वाव, जीप भी चला गया। उसके बाद हमारे पास ये देखो डंपर। वाव गाइस, वेरी नाइस यार। ये देखो डंपर यहाँ अटक गया। उसके बाद हमारे पास ये देखो ऑयल टैंकर ऑरेंज एंड येलो कलर। वाव, इतना सारा टॉय यहाँ पर मैंने फेंक दिया। ये क्या हो गया। ये देखो हमारे पास फिर से है और एक गाय की गाड़ी। इसको एक्चुअल में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, बट मैंने कह दिया गाय की गाड़ी। उसके बाद ये देखो हमारे पास एम्बुलेंस। हाँ, ये वहां पर अटक गया। उसके बाद यहाँ पर देखो हमारे पास फिर से और एक कार। इसका दरवाजा ऐसे खुल जाता है। ये देखो। हाँ, अब आएगा ना मजा। तो सब्सक्राइब, जल्दी सब्सक्राइब।